So in the last lecture, we have revised about the various of the topics regarding the biodiversity and its conservation. हम लोगों ने क्या-क्या study किया? What is biodiversity? The levels of the biodiversity. After that, what are the various patterns of biodiversity? जिसमें हमने दो पढ़े, latitudinal gradients and the species-area relationship. और उसमें जो z values हैं plus जो latitudinal gradients हैं, ये दोनों बहुत important questions हैं. ठीक है? इन दोनों में से question पक्का से रहता है आपके either of the set जो भी आपका question paper बनेगा, क्योंकि set wise होते हैं. And they are nearly 3 to 4 sets in the boards, ठीक है? तो उस हिसाब से हर set में इन दोनों topics में से question को पक्का से रहता है, ठीक है? After understanding about the various patterns of this biodiversity, species-area relation के ही content में हमने एक और hypothesis पढ़ा था, and that was the Rivet-Popper hypothesis, ठीक है? Which was given by Paul Ehrlich, and we have described that also. Coming to the next topic, that is of the loss to biodiversity. Why the biodiversity is being lost? ठीक है? This is loss. Biodiversity is of so much importance, but because of certain of the factors, it is getting extinct from the earth. ठीक है, environment में से, earth में से ये खत्म होती जा रही है. What are the various reasons? This is also a very very important question. If you go through the various of the sample papers, previous ones, you will find this question quite a lot. Like हर sample paper में almost आपको ये वाला question जो ये जरूर मिलेगा. ठीक है, sample paper में नहीं, even in your board papers. जो बोर्ड के पेपर्स हैं आपके प्रीवियस इयर्स के, आप देखो तो उसमें ये क्वेश्चन तो पक्का से आता है. ठीक है, रादर द लास्ट यूनिट ऑफ योर दिस सिलेबस, दैट इज द फिफ्थ यूनिट इंक्लूडिंग टू चैप्टर्स बायोडायवर्सिटी एंड ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, दीज टू आर द मोस्ट स्कोरिंग यूनिट्स. ठीक है, दीज टू आर द मोस्ट स्कोरिंग चैप्टर्स एंड अ यूनिट व्हिच इज मोस्ट स्कोरिंग, सबसे ज्यादा नंबर आप यहाँ से फेच कर सकते हो. ठीक है, सो इजीली है, लर्न करना भी आसान है, लिखने में आप जितना मर्जी इसके ऊपर डिटेल्स लिख सकते हो, है ना. एंड ऑल्सो जो पेपर है उसमें भी इसकी फुल रिटेज के साथ ये जो चैप्टर्स हैं ये यूनिट है ये आएगा. ठीक है, सो कमिंग टू दिस, देयर आर फोर ऑफ द व्हाट यू कॉल द फोर ऑफ द बेसिक रीजंस व्हिच आर देयर हियर, दैट इज व्हिच लीड्स टू द लॉस टू बायोडायवर्सिटी. फर्स्ट ऑफ ऑल देयर इज हैबिटेट लॉस, और वी कॉल इट एज फ्रेगमेंटेशन. ठीक है, हैबिटेट इज लॉस्ट. If there is like say जो trees हैं, अगर हम इनको uproot कर दें, है ना, cut कर दें, deforestation कर दें, land vacate करें, क्योंकि growing population that requires more of the land, and more of the land means cutting up of the tree, more of the cutting of the tree. और जितना land चाहिए, जितने trees कटते जाएंगे, उतने ही trees के ऊपर dependent, यानी उनका जो habitat है, काफी सारे organisms का habitat trees है, वो अगर कट जाएंगे, plants अगर हट जाएंगे, तो उनका habitat ही lost हो गया. And if they could not get the proper habitat again, they will not survive. क्या होगा उससे? Biodiversity loss. ठीक है, so that is habitat loss. Habitats में अगर हम बात करें हमारे tropical rainforest की, earlier it was known that the tropical rainforests they do cover nearly 14% of the total land area initially. ठीक है, 14% of total land area of the earth, total land area of earth, and now it is left is only 6%. 6% is only left at present. आज की अगर हम बात करें तो it is only 6% which is left from this. So this is the habitat loss. Habitat loss जिसकी वजह से अब इतना सारा अगर 6% of the left means the land which was initially covered 14% and now it is only 6%. कितना बड़ा चेंज आया, जिस वजह से कितनी सारी स्पीशीज जो है दे कुड हैव बीन एक्सटिंक्टेड टिल नाउ. ठीक है, सो दैट इज द फर्स्ट रीजन, दैट इज द हैबिटेट लॉस. ठीक है, सेकंड रीजन इज दैट ऑफ ओवर एक्सप्लॉयटेशन, मींस द ओवर यूसेज ऑफ द plant or the animal species. We humans, we are based upon, we are dependent upon plants and animals too much, hai na. A lot of our work that includes either plant or an animal, hamara khana peena sab kuch unke upar dependent hai. Energy level, hai na, har cheez, matlab har cheez jo aap lete ho, medicines, paper, you are writing on the paper, you are using so many notebooks and books every year, hai na. To ye sari cheezon ke liye hum kiske upar dependent hai? Apne plants ke upar. हम इतना ज्यादा उनको यूज कर रहे हैं कि वो ग्रो कर रहे हैं कि नहीं, हमें ये भी नहीं पता.
हाउ मेनी ऑफ यू पीपल हैव स्टडीड अबाउट दिस कि हम लोग एक एक टाइम पे अगर एक रजिस्टर एक कॉपी एक नोटबुक लेते हैं तो उसको हम लोग कितना खत्म करके हम लोग उसको यूज करके डिस्कार्ड करते हैं, नहीं होता है ना। वी टेक अ बिग मोटा सारा रजिस्टर हम लोग ले लेंगे, यूज होगा उसमें 1/3 भी नहीं, फिर उसके बाद क्या होगा, बाकी सारा वेस्ट है, हम लोगों ने फेंक देना है ना। आफ्टर अ ईयर व्हेन वी आर डन विद वन ऑफ द ईयर्स स्टडीज देन वी आर गोइंग टू डिस्कार्ड इट। तो ये क्या, दैट इज ऑल द वेस्टेज, right? Rather than to use it judiciously, we are wasting the resources and so are we are over exploiting our own biodiversity. ठीक है, biodiversity को हम over exploit कर रहे हैं, हम उसकी over usage कर रहे हैं, rather उसको एक judicious use देने के बजाय हम उसकी over usage, extensive usage कर रहे हैं। उससे क्या हो रहा है, biodiversity organism जो है वो lost हो रहे हैं and there are in your NCERT there are two examples which are given, that is one is the Steeler's sea cow, that which has been extinct just because of its overuse. Okay, and then another one is the passenger pigeon. Another is a passenger pigeon. अब आपकी NCERT में बेटा जो जो examples दिए हैं ना वो तो तुम्हें as such याद करनी पड़ेगी, ठीक है। NCERT में कोई examples हैं तो वो तुम्हें as such याद करनी पड़ेंगी, उन examples में उनके डिपेंडेंट आपको क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। सपोज यू गेट दिस क्वेश्चन फॉर 2 मार्क्स, नेम द स्पीशीज ऑर्गेनिजम्स दैट व्हिच हैज बीन एक्सटेंडेड बिकॉज ऑफ ओवर एक्सप्लोरेशन, ठीक है। जब उन्होंने स्पेसिफाई कर दिया ओवर एक्सप्लोरेशन तो हम अपनी तरफ से कोई भी एग्जाम्पल्स नहीं लिख सकते, द वंस व्हिच आर गिवन इन योर एनसीईआरटी यू हैव टू यूज दिस, ओके। सो दिस इज व्हाट, दिस इज द सेकेंड रीजन फॉर द लॉस टू बायोडायवर्सिटी, राइट। Coming to the third one, the third reason is alien species or foreign species, we can say. So this is alien species invasion. Alien species has been invaded into habitat, which could lead to the extinction of the species which is already living in that habitat. ठीक है, for example, अगर हम simple Lake Victoria की example लेते हैं, that which was invaded by the Nile perch. ठीक है, Nile perch की वजह से क्या हुआ, जो इंडिजीनियस वैरायटी ऑलरेडी वहां पे रह रही थी दैट गॉट एक्सटिंक्टेड, ठीक है, वो खत्म हो गई, चिटचिट फिश, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को एग्जांपल्स गिवन जो है आपने वही वाली जरूर याद करनी है, प्लस अगर आपको कोई और भी पता है यू कैन राइट, बट द वंस व्हिच आर गिवन इन योर बुक यू हैव टू ग्रैब दोज वंस स्पेशल, ठीक है। तो इनको याद करने के लिए यू कैन सिंपली मेक टू कॉलम्स, दैट इज राइटिंग द फॉरेन वैरायटी एंड इंडियन वैरायटी which has been extincted because of the invasion of the foreigner. उस तरह से आप इसको easily याद कर पाओगे, ठीक है। So Indian variety and the foreign variety, okay? The foreign variety first, that is the Nile perch. जिसकी मैंने अभी बात करी. Nile perch invaded into the Lake Victoria, that is in Africa. So when this Nile perch, a foreign variety that invaded, there was extinction of already living Indian variety into that lake. ठीक है, the local variety you can say, जो indigenous variety वहाँ की थी, उसके not Indian, indigenous indigenous variety, Indian indigenous varieties. ठीक है, जो उनकी local मतलब जो वहाँ पे already रहने वाली varieties हैं, ठीक है। So indigenous variety which was already there, it could have extincted because Nile perch वहाँ पे invade हो गई और आने के बाद ज्यादा मतलब काउंट में बढ़ने भी लगी, ज्यादा स्ट्रॉन्ग थी, ठीक है, इट कुड सर्वाइव मोर इन दैट पर्टिकुलर एनवायरनमेंट, सो इट इज लेड टू द एक्सटिंक्शन ऑफ फिश। सो इज एन एग्जांपल ऑफ द इंडियन कैटफिश स्पीशीज आल्सो, इंडियन कैटफिश स्पीशीज जो है दैट वाज एक्सटिंक्टेड because of the invasion of a foreign variety, that is Clarius gariepinus. It is the same, Clarius gariepinus or Clarius gariepinus, that when invaded that led to the this extinction of the Indian catfish. Another examples of those species which has led the other varieties to be extincted, they are the one which is water hyacinth, very common ones. अब उसमें आपको ये टेबल नहीं फॉलो करना, आप सिंपल एग्जाम्पल्स हैं,
ये लिख दो, देयर इज द नेम ऑफ अशोनिया दैट इज द टेरर ऑफ बंगाल ऑल्सो, है ना, इसको टेरर ऑफ बंगाल भी बोलते हैं. सो दिस इज कॉल्ड एज वॉटर हाइसिंथ. देन देयर इज ऑल्सो द इन्वेजन ऑफ पार्थेनियम कैरेट ग्रास. पार्थेनियम ये नाम याद करने पड़ेंगे, ये मैं इसलिए आपको लिख के दे रही हूँ, ये नाम बहुत इम्पोर्टेंट है. और जैसे अब यहाँ पे तीन एग्जाम्पल्स हैं, से ठीक है, यू कैन गेट दिस क्वेश्चन इन टू मार्क्स. ठीक है, टू एग्जाम्पल्स लिखो, उसमें आपने क्या करना, एक नाइपर्ज का लिखा, एक क्लैरियस का लिख दिया, आपको एग्जाम्पल समझा दिया आपने, एंड टू मार्क्स का याद. यू गेट दिस क्वेश्चन इन द थ्री मार्क्स से, तो यू विल बी राइटिंग द टू प्लस थ्री, कोई भी तीन एग्जाम्पल्स लिख दो इसमें, जो तो पता है ना कि किसकी एक्सटेंशन की है वो जरूर लिखना. ठीक है, बाकी हम लोग एक्स्ट्रा लिख सकते हैं. पार्थेनियम है, लेंटना है, एक एग्जाम्पल और है, एलियन ये लेंटना, एंड आइसोनिया विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज वॉटर हाइसिंथ, राइट. ओके, सो दिस इज द ओवर एक्सप्लोटेशन, हैबिटेट लॉस, एलियन स्पीशी इन्वेजन, एंड नाउ देयर इज अनदर फैक्टर दैट इज ऑफ को एक्सटेंशन. को एक्सटेंशन मतलब अगर कोई दो स्पीशीज हैं तो वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड कर रही हैं, अगर एक एक्सटिंक्ट हुई तो दूसरी भी हो जाएगी. ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल द सिंपलेस्ट इज द कंसेप्ट ऑफ द पैरासाइट एंड अ होस्ट. अगर होस्ट एक्सटिंक्ट हो गया तो जो उसका पैरासाइट, जो सिर्फ अपने होस्ट के ऊपर डिपेंड कर रहा था, वो भी एक्सटिंक्ट हो जाएगा. सो द फोर्थ फैक्टर इज दैट ऑफ को एक्सटिंक्शन. एक्सटिंक्शन, को एक्सटिंक्शन. An example, as an example, there is nothing written in your GRE, but you can give the example that of a parasite and a host. Okay, the parasite is totally dependent organism on the host. As the host is extincted, the parasite will also not be surviving. Okay, any doubt to anyone from these loss to biodiversity? What are the various factors leading to the loss of biodiversity? Anything which is not understood to you people? Anji, have you written these examples? These are very important, beta. मैं आपको बता रही हूँ, board में आपको ये questions पक्का आने हैं, पक्का पक्का आने हैं. ठीक है? Done. Anji, next is after this, when the biodiversity losses are there, what will be the loss, actual loss to us? That is the environmental balance will not be there, because this basically helps in the balancing, है ना, एक ecological balance जो है हमारी, जो सारी के सारी species जो हैं, they are creating this ecological balance, so that will not be there. These are economically important to us. These are you can say not just economically but also they are important to us in many ways. ठीक है, तो सिर्फ money point of view से नहीं, वैसे भी हमारे लिए बहुत important है, as they are serving our environment, they are serving us with many of the production of. सो ये सारी चीजें जो हैं, इन सब के बेसिस पे जो हमारे को लॉसेस हैं वो भी होंगे अगर ये बायोडाइवर्सिटी लॉस हो जाती है. सो व्हाट शुड बी डन इज दिस शुड बी कंजर्व, दैट इज अ सेकंड पार्ट, बट बिफोर दैट वी आर टू एनलिस्ट द वेरियस इंपॉर्टेंसेस. ठीक है, कंजर्व करना क्यों है? ठीक है, सो दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, व्हाई वी नीड टू कंजर्व. कंजर्व तो करना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, उसको हमने थ्री सब हेडिंग्स में समझाना है, व्हाई वी नीड टू कंजर्व बायोडाइवर्सिटी. सो व्हाई वी नीड टू कंजर्व द बायोडाइवर्सिटी, इट इज बिकॉज ऑफ द थ्री पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम इसकी बात करें, देयर इंपॉर्टेंसेस एज फर्स्ट इज नैरोली यूटिलिटेरियन. वी आर यूजिंग दिस, यूटिलाइजिंग दिस नैरोली ऑन द नैरो ग्राउंड्स, यू कैन से, ठीक है, नैरो व्यू पॉइंट से. सो नैरोली utilitarian. Then second is, मैं अभी describe करती हूँ ये सारे. Second is based upon the broadly utilitarian. That is broadly means when it has much of the a big, you can say big of these utilities we are making from the biodiversities. Okay, from the biodiversity, that is the species. And third is the ethical. Ethical issues or the ethical utilitarian or the ethical values, we can say, ठीक है, जो भी हमारी moral values हैं वो भी यही कहती हैं कि we should not destroy the plants or the animals, that is the biodiversity.
narrowly utilitarian, that basically focuses on our economical requirements or the products that which we are getting from the biodiversity. Now, what are the various products we are dependent for? For example, abhi maine bola paper, medicines, many of these spices and the condiments we are getting from those. Okay, fruits and vegetables you are getting from the plants. Then the latex, rubber, hai na, kitni sari cheeze hain jo hume plants se milti hain. Beverages, your tea and coffee and everything. Okay, jute, cotton, that is basically you can say the fibers. ठीक है, तो हर चीज मतलब ऑलमोस्ट एवरीथिंग नैरोली यूटिलाइज्ड मींस द वेरियस प्रोडक्ट्स दैट वी आर गेटिंग, दोज प्रोडक्ट्स वी आर यूजिंग डायरेक्टली और द प्रोडक्ट्स वी आर आल्सो यू कैन से सेलिंग देम फॉर गेटिंग द फाइनेंशियल बेनिफिट्स, है ना, लोगों ने इसको एज इन द फॉर्म ऑफ क्या कह सकते हैं, पैसे कमाने के लिए भी इसको यूज किया हुआ है ना. सो वी आर एक्चुअली डिपेंडेंट अपॉन द बायोडाइवर्सिटी एज वी आर सेलिंग ऑल्सो, वी आर ऑल्सो परचेजिंग, वी आर सेलिंग, वी आर रनिंग दिस फाइनेंशियल साइकिल, है ना. तो ये सारी चीज हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है. तो उसके लिए नैरोली यूटिलिटेरियन के लिए हमारे बायोडाइवर्सिटी इम्पॉर्टेंट. ठीक है, सबसे पहले तो कंजर्व हमें इसलिए करना चाहिए क्योंकि ये डायरेक्टली हमारा इकोनॉमिकल जो ग्राउंड है वो स्टेटस बनाती है, ग्राउंड को स्टेबल करती है, प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करती है. ठीक है, सेकेंड आता है ब्रॉडली यूटिलिटेरियन, जिसमें ये हमारे इन्वायरमेंट को सर्व करती है, इकोलॉजिकली इम्पॉर्टेंट है. इकोलॉजिकली जैसे आप सिंपल ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड की बात करो, है ना, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड बैलेंस जो है हमारी हमारी एनवायरनमेंट में जो है वो बनता है. ठीक है, ब्रॉड, इट्स अ ब्रॉड यूटिलिटेरियन मींस वर्ल्ड वाइड थ्रू आउट द अर्थ. ठीक है, तो दैट इज इकोलॉजिकली इट इज इम्पॉर्टेंट, मेंटेनिंग द ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड साइकिल, मेंटेनिंग द वॉटर साइकिल. ठीक है, वेरियस ऑफ द न्यूट्रिएंट साइकिल्स दे आर मेंटेन्ड, राइट. हर तरह से जहां पे हमारे एनवायरनमेंट की बात आती है, अगर इसको हम लोग कहीं ना कहीं यूज कर रहे हैं, मतलब वी आर यूजिंग दिस ऑक्सीजन फ्रॉम द एनवायरनमेंट, है ना, एनवायरनमेंट से मिल रही है. और वो पॉसिबली क्यों आ पा रही है, बिकॉज ऑफ द होल ऑफ द बायोडाइवर्सिटी, सारी की सारी बायोडाइवर्सिटी इंटरेक्टिंग विद वन अनदर, उनकी वजह से, है ना. सो दैट इज द ब्रॉड यूटिलिटी दैट वी आर मेकिंग फ्रॉम द बायोडाइवर्सिटी. ऑल द ऑर्गेनिजम्स आर डिपेंडेंट ऑन दिस पर्टिकुलर यूनिट ऑक्सीजन, है ना, वॉटर, ये हमारी प्रायोरिटीज हैं और सब उसके ऊपर डिपेंडेंट सब, है ना. देन एथिकल वैल्यूज, दैट इज द मॉरल वैल्यूज. सो दिस डील्स विद द मॉरल वैल्यूज. एथिकल यूटिलिटेरियन वर्ड देख लेना, अगर आपके शेड में लिखा है तो वो लिख देना. एथिकल वैल्यूज मीन्स अ मॉरल वैल्यूज. एज पर अवर मॉरल वैल्यूज वी शुड नॉट कट द प्लांट्स, है ना, हमारी मॉरल वैल्यूज भी यही कहती है, यू शुड नॉट डिस्ट्रॉय द प्लांट्स. कोई भी अभी राह चलता आदमी ऐसे नहीं करेगा कि जितने प्लांट्स रस्ते में आए सारे सारे उखाड़ के फेंक देते, हम ये नहीं करते, है ना, दैट इज अवर मॉरल वैल्यू. इवन एनिमल्स दे आर जस्ट बाय द रोड साइड, आप लोगों को ये स्ट्रे डॉग्स वगैरह मिलेंगे जो कि ऐसे ही स्ट्रीट्स पे होते हैं. ठीक है, या कोई भी और एनिमल्स हैं, ये तो है नहीं कि हम लोग उनको किल कर देंगे बिना वजह, है ना. तो दे आर अवर मॉरल वैल्यूज, वी आर सपोर्टिंग देम, दे आर लिविंग बाय देयर ओन, दे आर डूइंग इट. रादर मेनी ऑफ यू पीपल वी आर सर्विंग देम, है ना, तो हम उनको सर्व भी करते हैं किसी ना किसी तरीके से. अगर आपकी कॉलोनी में, अगर आपके घर के आसपास कोई गार्डन पार्क है, वहाँ पे अगर कोई कोई एनिमल रह रहा है विच इज नॉट हैविंग एनी पर्टिकुलर होम, दैट इज होमलेस एनिमल अगर कोई है, तो यू आर नॉट गोइंग टू जस्ट लाइक ओवरलुक दैट. योर मॉरल वैल्यू सेज यू विल बी सर्विंग इट वंस इन अ वाइल, चलो कभी ना कभी तो आप लोग उसको कोई ना कोई ध्यान तो दोगे ना उसके लिए. ठीक है, इवन एट योर होम्स यू आर सिंपली पुटिंग द वॉटर कंटेनर at the terrace means you are serving the birds, hai na. So those are the moral values, right. So ye kya hai, ye hamare paas moral value wise hamare liye biodiversity jo hai wo bhi conserve honi chahiye. Hamari moral values ye kehti hai ki biodiversity ko damage nahi hona chahiye. So these are the basic needs that which requires the conservation, that which says that the biodiversity should be conserved. Theek hai, हाउ टू कंजर्व, नाउ टू क्वेश्चन राइजेस. ठीक है, हमें इसको कंजर्व करके रखना है, बट कैसे, उसके लिए हमारे पास दो मेथड्स हैं. कौन कौन से? सो मेथड्स ऑफ कंजर्वेशन में वी हैव वन आर द इन सीटू कंजर्वेशन एंड अनदर इज द एक्स सीटू कंजर्वेशन. एक्स सीटू कंजर्वेशन एंड इन सीटू कंजर्वेशन. एक्स सीटू कंजर्वेशन, इन सीटू कंजर्वेशन क्वेश्चन फिर से बहुत इंपॉर्टेंट है. मैंने बताया आपको ये सबसे ज्यादा वेटेज और प्लस मार्क्स वाला चैप्टर. ठीक है,
ये भी क्वेश्चन बहुत बार ही आया हुआ है पेपर में, वाई टू कंजर्व, हाउ टू कंजर्व, ठीक है ना. हाउ टू कंजर्व, कंजर्वेशन कैन बी मेड टू एक्स सीटू और इन सीटू कंजर्वेशन. एक्स सीटू मीन्स आउटसाइड द नेचुरल इन्वायरमेंट, इन सीटू मीन्स विद इन द नेचुरल इन्वायरमेंट. मतलब क्या कि जहां पे ऑलरेडी ऑर्गेनिज्म रह रहा है अगर हम वहीं पे उसको रखें और कंजर्व्ड मैनर में उसकी केयर करनी शुरू कर दें तब हम उसको कहेंगे इन सीटू कंजर्वेशन. एक्स सीटू क्या है, हमने कंजर्व करना है लेकिन उसको उसी के हैबिटेट में नहीं अपने पास लाकर. फॉर एग्जाम्पल एक्वेरियम्स है, ठीक है, एक्स सीटू हमारे पास आपको तो सबको पता है, बोटेनिकल गार्डन है, आप लोग के होम गार्डन है, हमारे घरों पर दो चार पौधे जो भी लगे हैं, जो भी लगे हैं, जितने भी लगे हैं, आपने देखा होगा, आप नहीं तो आपके मदर्स या कोई केयर टेकर्स अगर रखे हुए हैं, स्पेशली जो लोगों ने मावी रखे होते हैं, है ना, तो वो क्या करते हैं, दे आर सपोज टू टेक द केयर ऑफ, गुड केयर ऑफ दोज प्लांट्स, है ना. यू आर हैविंग एन एक्वेरियम एट योर होम, यू जस्ट गो एंड फीड द फिशेस डेली, यू आर टेकिंग द गुड केयर. यू आर हैविंग एनी पेट एट योर होम, यू आर टेकिंग द गुड केयर. टेकिंग द गुड केयर ऑफ दोज ऑर्गेनिजम्स एंड मेकिंग देम सर्वाइव मोर, दैट इज कॉल्ड एज कंजर्वेशन, ठीक है, बट नॉट इन अ नेचुरल हैबिटेट. अब अगर आपके घर पे कोई पेट है, से कोई डॉग है, ठीक है, तो वो डॉग का अपना नेचुरल एनवायरनमेंट नहीं था, यू हैव ब्रॉट इट फ्रॉम समवेयर, यू हैव केप्ट इट एट योर होम एंड यू आर टेकिंग द केयर, सो दैट मेक्स इट एक्स सी टू कंजर्वेशन, ठीक है. तो एक्स सी टू मतलब नॉर्मल से बाहर, ठीक है. तो इसमें एग्जाम्पल्स आप लिख सकते हो, फॉर एग्जाम्पल सीड बैंक्स, सीड बैंक्स है, ठीक है, देन यू कैन से ये सिंपल एक्वेरियम्स है, ठीक है, एक्वेरियम इज देयर, होम गार्डन्स, बोटानिकल गार्डन्स एट योर स्कूल्स, ठीक है, होम गार्डन्स या बोटानिकल गार्डन्स, होम गार्डन्स और बोटानिकल गार्डन्स एट योर स्कूल, एट योर कॉलेजेस एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है, छोटे छोटे जो होम गार्डन टाइप्स बना देते हैं उनकी केयर कर. एंड देन देयर इज ऑल्सो द सीड बैंक हो गया, देन ये कुछ मैथड है, और यू कैन ऑल्सो राइट द क्रायो प्रिजर्वेशन टेक्निक्स. Cryopreservation specially requires the preserving of the material, ठीक है, say seeds ही है हमारे पास, उनको प्रिजर्व करना है या pollen grains को प्रिजर्व करना है या कुछ भी genes को प्रिजर्व करना है, ठीक है, कुछ भी gene banks, seed banks जैसे हैं, gene banks भी होते. तो cryopreservation में क्या है, इनको हम प्रिजर्व करके रखते हैं इन द लिक्विड नाइट्रोजन अंडर वेरी लो टेम्परेचर. सो cryopreservation क्या होता है, इट्स अ टेक्निक इन विच द मटीरियल इज प्रिजर्व. Keeping it viable. Viable मतलब हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था viable word, अगर आपको याद है. Viable means इसको आप सालों साल पढ़े रहने दोगे ऐसे, उसके बाद जब आपने इसको से 30-50 years के बाद निकाला, seed is still viable and it is growing the new plant. ठीक है, तो उसकी viability maintain करके रखनी है. अगर वो खत्म ही हो गया, अगर वो नया plant ही नहीं बना सकता, तो हमें seed बचाना ही क्यों, ठीक है. So that is, this conservation is made in liquid nitrogen at very less temperature, that is -196 degree centigrade. Cryopreservation is made in liquid nitrogen at quite less temperature, that is -196 degree centigrade. That is cryopreservation. Then is in situ conservation. In situ means within its natural habitat. So within the natural habitats are the natural parks. जैसे वो नेशनल पार्क्स हैं, उनमें आप लोगों को क्या है, सिंपल प्लांट्स के बाहर फेंसिंग कर दी जाती है और स्पेशल बोर्ड्स लगा दिए जाते हैं. यू आर नॉट सपोज टू टच द प्लांट, यू आर नॉट सपोज टू प्लक द फ्लावर्स, कुछ भी, है ना. सो दैट इज दोज रिस्ट्रिक्टेड एरियाज आर मेंटेन्ड, राइट, बट द पीपल कैन विजिट टू लुक ओवर व्हाट द टाइप ऑफ द फ्लावर्स वी कैन सी, व्हाट द वेरियस टाइप्स ऑफ द प्लांट्स आर ग्रोइंग, है ना, फीचर्स एंड एवरीथिंग. सो दैट इज द नेशनल पार्क्स. सिमिलरली वी हैव इट फॉर द एनिमल्स, they are the zoological parks, preserving the animals. Then there are biosphere reserves. Biosphere reserve का concept हम लोगों ने पहले भी किया था class में. That is, it has the three of the proper zones. The whole area is divided into the three zones, and the innermost, which is acting as a core zone. Core, that is the most, you can say, इम्पॉर्टेंट जोन. और इसके अंदर वो वाली स्पीशीज होती हैं जो सबसे ज्यादा एक्सटिंक्शन की पॉसिबिलिटी होती है जिनको, मतलब ये बिल्कुल लास्ट लिमिटेड वेराइटीज रह गई हैं, और अगर इनको कुछ डैमेज हो गया तो फिर तो ये खत्म है, स्पीशीज ही खत्म. तो ये हुई प्लस ये वाली मैनिपुलेटिव जोन है. मैनिपुलेटिव मीन्स इन विच ये है कोर जोन, ये है मैनिपुलेटिव जोन.
और ये है बफर जोन। मैन्युपुलेटिव जोन में कुछ एक हद तक जैसे टीचर्स या स्टूडेंट्स जस्ट फॉर स्टडिंग बेसिस हम लोग अंदर जा सकते हैं, कोर जोन में तो कोई भी नहीं जाता, ठीक है। ओनली द केयर टेकर्स दे गो एंड जस्ट सी हैव अ लुक कि उनको क्या रिक्वायरमेंट है और वो देखते हैं प्लांट्स की, ठीक है। मैन्युपुलेटिव में क्या होता है, वी कैन विजिट बट दैट इज फॉर अवर रिसर्च पर्पसेस, स्टडी पर्पसेस, इन चीजों से हम लोग जा सकते हैं, ठीक है। हाफ यू कैन से पार्शियली रिस्ट्रिक्टेड एरिया, दैट इज अ मैन्युपुलेटिव जोन। देन देयर इज अ बफर जोन। बफर जोन क्या है, दैट इज फॉर ऑल द टूरिस्ट, जो भी लोग हैं वो डिफरेंट वैरायटीज अवेलेबल है, आप देख सकते हो, घूम सकते हो अंदर, ठीक है। एंड पॉसिबली यू आर जस्ट इन द कंटैक्ट ऑफ द प्लांट, मतलब ऐसा नहीं है कोई फेंसिंग नहीं है, आप वहीं पे हो जहाँ प्लांट है, यू कैन टच द लीफ, यू कैन टच द फ्लावर लाइक दैट, ठीक है। सो दैट इज अ फुल एक्टिविटीज इन्वॉल्व कैन बी डन हेयर इन द बफर जोन। मैन्युपुलेटिव में पार्शल एक्टिविटीज कैन बी परफॉर्म एंड कोर में नो एक्टिविटीज कैन बी परफॉर्म। सो दिस इज मेकिंग इट अ बायोस्फीयर रिजर्व, अ रिजर्व्ड एरिया। सिमिलर इज द रिजर्व्ड एरिया फॉर द ट्रीज, दैट इज द सेक्रेड ग्रुव्स। सेक्रेड ग्रुव्स क्या है, सेक्रेड ग्रुव्स आर द वंस इन विच द प्लांट्स आर सिक्योरली यू कैन से ग्रोन। सेक्रेड ग्रुव्स मीन्स, सेक्रेड मीन्स वर्शिपेबल, ठीक है। कोई प्लांट्स हैं, अगर वो तीन चार प्लांट्स इकट्ठे रखे हुए हैं और कहीं ना कहीं दे आर इम्पॉर्टेंट, देन वी आर जस्ट मेकिंग दैट पर्टिकुलर एरिया एज अ सेक्रेड ग्रुव, मतलब हमने उसको क्या किया, एक दो दीवारी कर दी उसके आसपास, एंड दैट इज कंसिडर्ड एज अ सेक्रेड ग्रुव, ठीक है। कि अभी यहाँ पे लोग सिर्फ उसको वर्शिपेबल प्लांट्स हैं, इसके अंदर सिर्फ अपनी पाठ पूजा के लिए ही आएंगे, उनको डैमेज एटलीस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो दैट इज कॉल्ड एज अ सेक्रेड ग्रुव। सिमिलर आर द वेटलैंड्स। वेटलैंड्स जो हैं दे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वेटलैंड्स क्या है, इसमें एक आपको टॉपिक नंबर भी ऐड हुआ था वेटलैंड्स में, दैट इज ऑफ द रामसर साइट्स, ठीक है। सो दिस वेटलैंड्स, व्हाट आर दीज वेटलैंड्स, वेटलैंड्स आर बेसिकली द एरियाज विच आर द रिच सोर्सेज ऑफ द फ्लोरा एंड द फौना, ठीक है। दीज एरियाज दे आर यू कैन से हैविंग द पर्टिकुलर वाटर कंटेंट, इसमें पानी रहता है, वेटलैंड्स जैसे बोला है। सो सीजनली और ऑल थ्रू द सीजन, ऑल थ्रू द ईयर इट इज फेड विद वाटर, ठीक है। ऑलमोस्ट पानी जो है इसमें रहता है, या एटलीस्ट सीजनली इनमें पानी जो है वो इकट्ठा रहता है, ठीक है। सो दे आर द वेटलैंड्स। इंडिया के अंदर अप्रोक्सीमेट 26 वेटलैंड्स अवेलेबल हैं इंडिया के अंदर। हाउ मेनी इंडियन वेटलैंड्स आर देयर, दे आर 26। नेम्स ऑफ द फ्यू यू कैन राइट, द रेणुका लेक, सिंपल सिंपल वाले नाम जो है मैं आपको लिखा रही हूँ, रेणुका लेक दैट इज ट्रीटेड एज वन ऑफ द वेटलैंड्स, ओके। जो रामसर साइट है बेटा वो मैं आपको नेक्स्ट पीरियड में करवाऊंगी, रामसर कंजर्वेशन कन्वेंशन एंड द दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, रामसर कन्वेंशन एंड द रामसर सिटी, ठीक है। दैट इज इन ईरान, इट्स अ सिटी जहाँ पे ये रामसर कन्वेंशन सबसे पहले साइन हुआ था। हाँ जी समृद्धि मैम, सोनिया मैम का मैसेज आया था कि उनको फोर्थ पीरियड में ज्वाइन करना है, तो नेक्स्ट पीरियड आपका होगा या उनका? नहीं, माइन वाज फोर्थ पीरियड, आई डिडंट गेट एनी ऑफ दिस मैसेजेस, फोर्थ वाज माइन। मैम उनका मेडिकल ग्रुप में मैसेज था, दैट वाज अ फिफ्थ पीरियड आई गेस, आई एम नॉट श्योर। आई गॉट अ मैसेज फॉर सिक्स्थ पीरियड, योर बायो पीरियड इज नाउ सिक्स्थ, ओके।